ये तो हम सब जानते हैं कि इस वक्त परिंदों की कीमतें बहुत कम है सवाल यह है कि क्या हमें अपने कारोबार को स्टार्ट करने के लिए इस वक्त का फ़ायदा उठा लेना चाहिए जिसमें कीमतें बहुत कम हैं क्या हम परिंदों में इन्वेस्टमेंट कर लें अगर कर लें तो क्या लॉजिक है अगर ना करें तो क्या रीजंस हैं डिटेल से वीडियो आपको बताने जा रहे हैं वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं बिसमिल्लाजोर अल्लाम दोस्त दोस्तों बर्ड्स प्लानर चैनल में आपको वेलकम करता हूँ तो वीर अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने सुबह ख़लास और दरूद इब्राहिम नहीं पढ़ा तो काइंडली पढ़ लीजिएगा बात करते हैं कि इस वक्त परिंदों की कीमतें बहुत कम सतह हैं चाहे वो जावा हो चाहे वो लव बर्ड हो चाहे वो कॉकटेल हो चाहे वो फिंचिस हो डव हो ऑस्ट्रेलियन पैरट्स हो या कोई भी परिंदा हो इस पर डिटेल से हमने रेट के बारे में वीडियो अलग से बनाई है वो आप देख लें उसके अलावा कोई भी क्वेश्चन हो आप मुझे कमेंट करें हम हर टॉपिक पर आपके लिए वीडियो आपका नाम लेकर बनाएंगे अब क्वेश्चन यह है कि क्या हम अपने बर्ड्स का कारोबार इस वक्त स्टार्ट कर सकते हैं तो आपका आंसर यह है कि जी हाँ इस वक्त जिस सतह पर परिंदों की कीमत है ना मेरा भाई उस सतह पर परिंदों की कीमत दोबारा नहीं आएगी डाउनफॉल है फ़ायदा उठाएं परिंदे खरीद लें लेकिन वो परिंदे जो कमर्शियल है ये जेहन में रखना है, ये नहीं कि सब खरीद लें कुछ परिंदे जिनकी कभी भी आइंदा भी वैल्यू डाउन होने के चांसेस नहीं है बाकी अल्लाह पाक बेहतर जानते हैं जो हमारा गेस्ट है मैं उसकी बात कर रहा हूँ बेहतर अल्लाह पाक की ज़ात जानती है चांसेस जो है वो मैं बता रहा हूँ कि इससे कम प्राइस क्या होगी अगर आपकी पॉकेट इजाज़त देती है ऑस्ट्रेलियन पैड्स ख़रीदें जावा में इन्वेस्ट थोड़ा बहुत कर लें कॉकटेल में कर लें लव बर्ड में कमर्शियल में जैसे फिशर लुटीनो परसनाटा अल्बाइनो बस इसके अलावा किसी दूसरे बर्ड में ना आए अगर आपकी पॉकेट जिस रेंज में है फॉर एग्जांपल आपके पास दस हज़ार रुपये है आप उसमें से चार पांच जोड़े ऑस्ट्रेलियन के खरीद लें अगर हम 600 के हिसाब से लगाएं तो तीन हज़ार रुपये के पांच जोड़े ऑस्ट्रेलियन के आ जाते हैं आप उसमें से दो लव बर्ड के खरीद लें जो आपको बेहतर लगे 2500 वाला 2000 वाला 3000 वाला 3000 वाला लें तो छः हज़ार रुपया नौ हज़ार रुपया लग गया हज़ार रुपया बचा आपके पास आप उसमें जेबरा फिंच खरीद लें मतलब आप इस तरह से स्केचुल बनाएँ कि आपके पास अलग अलग म्यूटेशन आ जाए तीनों बर्ड को रखे कोई ना कोई आपको फ़ायदा देगा दाना पूरा करेगा मार्केट में आपके उसी दाम में बिक जाएंगे, बच्चों की कीमत डाउन होती है ज़रा कम होती है बड़ों की कीमत एज़ यूजल होती है फॉर एग्जांपल अगर आपने 600 का स्टेलियन का जोड़ा ख़रीदा है तो मार्केट में बच्चे आपके 400 का जोड़ा बिक जाते हैं तो बहुत बेहतर है अगर आप लव बर्ड का तीन हज़ार का जोड़ा ख़रीदते हैं पर का ब्लैक आई का या लुटीनो रेड आई का तो आपका हंस के अठारह सौ का बच्चे का या सोलह सौ सो तक बच्चे का पेड़ बिक जाता है तो ये कोई परेशानी वाली बात नहीं है तो इससे कम क्या कीमत होगी ये राइट टाइम है ब्रीडिंग सीजन अगस्त में आते ही कीमतें थोड़ी अप होंगी तो बेस्ट टाइम है परिंदे खरीदे अगर आपकी पॉकेट इजाजत देती है लेकिन महंगा खरीद नहीं ख़रीदना परिंदा दूसरा अपनी पॉकेट से ऊपर नहीं जाना तीसरी मेन चीज़ ये चीज़ आपने मद्देनज़र रखनी है कि अगर आपको परिंदे रखने का आईडी है तब परिंदे के कारोबार में आना है वरना सस्ते से सस्ता परिंदा खरीदना है उसको पहले सीखना है फिर परिंदों के कारोबार में घुसना है ऐसे ना हो आप कहना भाई आपके कहने पर मैंने बीस हज़ार रुपया लगा दिया खुदा नासा परिंदा बीमार हुआ मर गया परिंदा ने ब्रीड ने किया क्या मसला हुआ मेरे छः मास आया हो गए तो इन चीज़ों से बचने के लिए अगर आपका तजर्बा नहीं है तो पहले सीखें हमारी हर टॉपिक पर वीडियो उसको आप देखें तो पहली चीज़ आपको परिंदों की मकम्मल उम्र का पता होना चाहिए जेंडर का पता होना चाहिए एक्टिव वर्ल्ड का पता होना चाहिए दूसरी चीज़ आपके पास इन्वेस्टमेंट कितनी है उसको अच्छे तरीके से डिवाइड करें कम रेंज में ज़्यादा परिंदे ले लें जिनकी वैल्यू कम अज़ कम बेहतर हो दूसरे परिंदों से तो बेस्ट ऑप्शन हो जाता है तो नुकसान भी नहीं होता महंगे परिंदे की तरफ नहीं जाना कि 20 बीस तीस तीस हज़ार वाला आप एक जोड़ा ख़रीद लें कुछ कमर्शियल ब्रीड हैं जैसे ग्रे पैरेट है रॉ है इन पर पाबंदी या फिल वक्त यह ऐसे परिंदा जिनकी वैल्यू डाउन नहीं होती तो इनको आप लेके जा सकते हैं वरना मैं यही सुजेस्ट करूँगा लव बर्ड लेना है फिशर लुटीनो आ, अल्बाइनो इन्हीं इन्हीं पर उसके अलावा ऑस्ट्रेलियन में आप कोई भी चाहे होगो ले लें चाहे रेडई ले लें ले, क्रस्टिड ले लें नॉर्मल बजरी ले लें आप जावा में आए तो जावा में भी वाइट में ग्रे में सिल्वर में आम फिंचिस जो जेबरा उसमें कोई भी ले लें कॉकटेल में ग्रे में आ जाएं क्रीम रेड आई में आ जाए तो इसके अलावा किसी बर्ड में फिल वक्त ना आ जाए इन्वेस्ट करें टाइम दे परिंदों को ब्रीडिंग सीजन आते ही ब्रीड लें बच्चे हासिल करें सेल करें अर्न करें प्रॉफ़िट अपना बेस्ट वे होगा आपकी मोटिवेशन लेवल बढ़ेगा क्योंकि प्राइसेस डाउन है इससे अब फिल वक्त नहीं जाएंगी लेकिन ठीक दो तीन माह बाद ऊपर जाएंगी कीमतें और इससे डाउन होने के चांसेस बहुत कम है तो यही आपको आज वीडियो में बताना था अगर आप परिंदों के लवर्स हैं परिंदों की मेडिकल किट मस्टर्ड इधर जो कि हमारे पास है जिसमें किट में विटामिन एंटीबायोटिक मोशन के ड्राप्स बुखार के ड्राप्स कैल्शियम चाक ब्रीडिंग पाउडर जैसी छः चीज़ें मौजूद हैं हर मसले का हाल उस बॉक्स में लेना चाहे कांटेक्ट करें पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी हो जाएगी कैल्शियम चाक में आड़ी लेना चाहे परिंदों के झूले अच्छा माहौल बनाने के लिए स्टैंड बर्तन दाना साफ करने वाली मशीन अंडों में से चूदा निकालने वाली मशीन तमाम चीज़ें आपको हमारे से मिल जाएंगी डिलीवरी हो जाएगी ऑर्डर के लिए व्हाट्सएप नंबर फेसबुक पेज टिक टॉक यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे थैंक यू सो मच कॉन्टेक्ट के लिए जीरो तीन सौ सैतालीस चार सौ बयालीस एक सौ ग्यारह सात दो में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज़